क्या पानी में आ गया ये बच्चा उठाया ना दूसरा बच्चा उठ गया दूसरा नम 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 Hi, welcome back to Sevi Diary. So this is the second leg of our today's safari. It's a full day safari. We explored zone 2, 3, 4 and 5 in the morning. And now we'll explore zone 6 and 10. So this is the route which we'll be following. So today again it's a full day safari. The day started early morning at 4:30 a.m. Our safari started at 6 and we took a break of 1 hour and again we are back for the safari. So this is zone 6. So first we'll explore zone 6. We came yesterday also to this zone and we saw one monitor lizard swimming and many beautiful birds also here. Today we are here for tigers. So there's a territory of mainly three tigers. One is T58 and there's one mother and daughter. So let's see, aaj hame kaun kaun milta hai yahan par. Yesterday we came to the same pond and we saw monitor lizard here. And now what? It's tigress Lakshmi right there. Yes, we didn't expected her to be here. So our sare cameras under the. So this tigress is also surprised to see us at this time. क्योंकि इस time पर कोई safari vehicle नहीं होता है. We are here for full day, so we are privileged to be here. And वो थोड़ा सा गुस्से में लग रही है मुझे क्योंकि उसको लग रहा है कि इस time उसके territory में ये लोग कौन आए हुए हैं. तो यहाँ पर थोड़ा सा खड़े होके हमें अच्छे वाले poses दिए हैं उसने. And we are really happy to see her. It's a huge tigress. एक good tiger जैसी दिख रही है tigress. And we'll be here with her जब तक वो हमें दिखती है यहाँ पे and we will observe her activities. देखिए देखिए. काफी लगा है. तो आज हमारा मॉर्निंग से ही सफारी बहुत अच्छी रही है. फर्स्ट वी सॉ मंगूज एंड देन वी सॉ नूरी विद द थ्री कप्स और उसके बाद हमने बेयर देखा था. इतना ह्यूज बेयर था एंड द बेयर वाज विद अस फॉर हाफ एन आवर और अब ये लक्ष्मी है एंड शी इज राइट हियर. अब आई थिंक शी इज फॉर अ किल. लेट्स सी इफ वी कैन सी समथिंग. अपने आप ही उस शिकार के चक्कर में वो सामने पीले पीले झाड़ के पास में Thank you.
So as I told you, tigress is for kill and she is hiding right there behind that wall. और यहाँ पे काफी सारे wild boar हैं. So let's see कोई activity यहाँ पर होती है क्या? And there's so many beautiful birds here. और इतनी different variety की birds हैं यहाँ पर. तीन चार दिन से तो ये हो रहा है back to back वृद्धि. 120, नूरी. हाँ बस 101. ये दिख रहा है इसलिए देख. So this Ranthambore Park is not only for tigers, but here you get to see such beautiful birds. So जो भी bird lover हैं उनके लिए ये paradise है. Because here we have seen so many variety of birds. और आप एक ही पीप आप तीन birds देख सकते हो. ये जंगल होता है इतना ज़्यादा unpredictable होता है. कल भी हम इसी जगह पर आए थे and we saw something different here. और आज बिल्कुल ही अलग नज़ारा है. There was tigress which is for kill here. और यहाँ पे इतनी सुंदर सुंदर birds हैं. कल हमने मॉन्टल लिजर्ड को देखा था जो कि एक बर्ड के नेस्ट की तरफ जा रही थी. पेट्रोनिया वी वर विद द टाइग्रेस बट वो थोड़ा हाइड कर रही थी एंड वी गॉट द न्यूज फ्रॉम जोन 10 दैट देयर इज अ टाइग्रेस सिटिंग विद कब्स देयर. सो वी आर गोइंग टू जोन 10 नाउ. तो यस, ऐसा नहीं है कि हमने कल यहाँ पे हमें टाइगर्स नहीं दिखी है तो हम लोग यहाँ पे हो सकता है नहीं आते. बट यस, दिस जंगल इज रियली अनप्रेडिक्टेबल. सो इट विल टेक अस 12 टू 15 मिनट्स टू रीच जोन 10. और ये हाईवे इतना ज्यादा खूबसूरत है कि यहाँ पे टाइम कुछ पता ही नहीं चलता है क्योंकि आसपास पूरा जंगल है. अगर आप लकी हो थोड़ा सा शाम हो रही हो तो यू कैन सी टाइगर राइट हियर ऑन द रोड. सो नाउ वी हैव रीच जोन 10. Yesterday also we came to this pond and we didn't see anything here and now here we can see four tigers. So tigress with three cubs and you can notice these birds also जो एक अंदर पानी के अंदर गई है and let's see वो कितना देर में निकलती है. And you can see the other birds also here. So now it is coming out. और साथ में जो ये ह्यूमन कब है हमारा जो कब है वो बहुत ज्यादा एक्टिव है एंड इज रियली एक्साइटेड टू सी सो मेनी टाइगर्स हियर. मम्मी मिक्स करेंगे मिक्स मिक्स मिक्स. कोई है क्या नहीं ऐसा है नॉर्मल टाइम में. मम्मी ऐसा मिक्स मम्मी दे रहे हैं. चुप रहो राज. मम्मी इट्स 45 डिग्री सेंटीग्रेड हियर. ये जो बच्चा है ये 4:30 का जगह हुआ है एंड इज एक्टिव थ्रू आउट द डे. इतना कीनली वॉच कर रहा है हर एनिमल को यहाँ पर. तो फोटो ही खींचने गए थे. ये जा रहे हैं तो जा रहे हैं. So there are summer deers here and they can sense tigers, so they are giving calls. जैसे ये नंबर पे तो आ रहे डियर डियर फोटो वीडियो भी हम देंगे तो वीडियो ऑन तो करना तो भी ऑन थे वो बच्चन देगा. क्या कर रहे हो
कोई साइकिल है ही नहीं देगा। ये चार्ज करने वाली थी बोल बैठी सामने बाइक पे बाइक सामने ये ओ ये ना ग्रे है हां ग्रे है इसको लेना चार है So now today at the same pond we can see so many animals and birds. So some tigers better when sambar deers and there are so many birds also. पीछे से ही आ रहा है जनरली आपको इस टाइम पर टाइग्रेस सोते हुए मिलेंगे दे आर ऑल्सो रेस्टिंग बट वी हैव सीन एक्टिव टाइगर्स टुडे हमने जो नूरी को देखा था विद अ कब दे आर ऑल्सो एक्टिव एंड देन लक्ष्मी वॉज ऑल्सो एक्टिव देयर नाउ हियर ऐश्वर्या शी इज ऑल्सो हियर विद अ थ्री कप्स दो कप्स तो यू कैन सी इन द फ्रेम एंड देन दिस वन मोर कप ऑन द राइट साइड ऑफ द टाइग्रेस व्हिच इज नॉट कमिंग इन द फ्रेम वी कैन सी इट तो लेट गया ये बच्चा उठाया ना दूसरा बच्चा उठ गया दूसरा सो ऑल द कब्स एंड मदर आर एक्टिव हियर यहाँ पे काफी सारे सांबर डियर हैं देन दे हैव ब्लू बुल्स आल्सो हियर तो यस वी कैन सी एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी हियर क्योंकि मदर मुझे लग रहा है किल के लिए ही है यहाँ पर सांभर की कंटिन्यूस कॉल्स चल रही हैं बिकॉज दे कैन सेंस टाइगर्स उनको इतना ज्यादा अच्छे से दिखता नहीं है बट दे कैन सेंस इट और कंटिन्यूस कॉल्स चल रही है लेट्स सी तब क्या एक्साइटमेंट है आगे दूसरा वाला आ रहा है वाह वाह ये शॉट मन डाटा लो This is a treat for wildlife lovers, especially tiger lovers. आपको इतने टाइम के लिए अगर कोई टाइगर दिख जाता है तो इट मेक्स दैट पर्सन्स डे और हमारा दिन तो पूरी तरह से बन गया है कौन सा राइट आई या लेफ्ट आई लेफ्ट आई
दिख रही है खुली नहीं, जो फेस कर रहा हूँ मैं उसको, तो मेरे फेस करते हुए राइट होगा या लेफ्ट? आपका राइट इंजर्ड जो है, इंजर्ड नहीं है वो, वाइट वाइट दिख रही है सर एक आंख ना उसकी, वो है उसकी हमारी तरफ से राइट आई हम जब कहें अच्छा राइट राइट है वाइट है वाइट फूला पड़ जाता ना फूला पड़ रहा है इसको तो बंसी करके सर वोट सही है बर्ड्स को देखे, टाइगर्स को देखे, देन देयर कॉल्स कमिंग फ्रॉम द डियर, सो इट्स रियली एक्साइटिंग हियर। अरे बाबू इतना पानी कर, कितना पानी कर दो मम्मा को, नील गाय बोल रही प्यासी मांग रही आने दे, नील गाय क्या बात है, बूम है जरा नील गाय बूम। So when you are seeing tigers right in front of you, you don't feel like going anywhere. So we are not going anywhere, we'll stay here till the time we are seeing these tigers. तो जंगल है यहाँ पे, कुछ भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, एनीथिंग एनी टाइम। ग्रीन पेड है अपने ग्लास के ऊपर लेकर ब्लर कर देते हैं छोटे से क्या है वो तो फ्लाई दे रहे हैं इसी राइस में वाइट कलर की बॉडी मम्मा बॉडी नम एम एन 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 नम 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 Viraj is so excited. You can see his excitement and we are really happy ki ye bachcha itni dhoop mein is sitting and enjoying the jungle. So yes, he is a nature lover, we can sense. Nam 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 यहाँ से पूरा निकाल दिया, सिर्फ दो हड्डी निकल गई, जिंदा था, जिंदा उसके बाद सांड में खा लिया। वो क्या सीन था, ये सीन हुआ था अपने ये ना बहुत जल्दी समझ बड़े नहीं हुई पानी कैमरा ये रंगा पीछे रखा है। अच्छा ये तो पानी में नहीं है तो इसको बता मिट्टी में पानी
क्या नाम है इस बर्ड का? पेंटेड सैंड गर्ल्स। ये मेल है, फीमेल भी गया, ये वैसे हमेशा कपल में रहते हैं। सांबर की टेल उठाई चल रहा है। स्टेप ये स्टेप नहीं होता है, जोर से पैर को मारा है। तो सो ऐसे करिए, सो रही हो ये ब्रीदिंग को रोका इससे संडे डर गई वाली बर्डी। अच्छा क्योंकि देखें सेंस टाइगर्स एंड बिल्कुल चारों तरफ अपना देखने की कोशिश कर रहे हैं। एंड द वे दे आर स्टॉम्पिंग देयर फीट, इट्स रियली लाइक दिस फर्स्ट टाइम आई एम सीइंग लाइक दिस। सो तो नहीं है वो टाइगर, ये प्रिटेंड कर रही है। चुप रही कर रही ना वो कभी सो फार शी इज प्रिटेंडिंग टू बी द कैमरा। रणथंभौर नेशनल पार्क इज द पार्क जिसके कुछ जोन्स 12 मंथ्स के लिए ओपन रहते हैं। देयर आर टोटल 10 जोन्स हियर, 1-5 काफी पॉपुलर जोन्स हैं जो कि 1st अक्टूबर से लेकर 30th जून तक ओपन रहते हैं। एंड देन देयर आर जोन्स 6-10 व्हिच आर ओपन थ्रू आउट द ईयर। और ये जो 6 और 10 जोन है ये कुछ ज्यादा ही अभी पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पर जो टाइगर्स की डेंसिटी है काफी ज्यादा है। सो यू कैन कम टू रणथंभौर एनी टाइम ऑफ द ईयर और आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई टाइगर जरूर दिखेगा। बच्चा तो अंदर दिख रहा है सामने लेफ्ट में है पीछे चुपचाप बिल्कुल चुपचाप बैठा है क्या? ओ क्या निकल गया क्या? अभी टाइगर्स बुशेस में चले गए, सो वी कांट सी देम नाउ। सो नाउ लेट्स गो टू जोन 6 एंड लेट्स एक्सप्लोर अगेन दैट जोन। अभी आफ्टरनून में हम लक्ष्मी को अपन छोड़ के आए थे उस पॉन्ड के पास में, सो वी विल गो एंड चेक हर। मैडम एक मिनट, वो पुजारा है टाइगर, वो टाइगर नहीं है, सांभर है।
This bird is very friendly with the visitors here. Oh yes, we can see a tiger right there. What's it like? This is T8 tigress named Lardly. उसकी डॉटर को हमने आफ्टरनून में देखा था लक्ष्मी. सो वी हैव सीन मदर एंड डॉटर टुडे. मदर है इसकी मम्मी. अभी पूरा जिंदा ड्राई है सो वी कैन सी हर. अच्छा वापस माँ बन गई है. देख लाइट क्या पड़ी यार. Safari timings have increased. It's still 7 PM. So we can stay in jungle for longer. क्योंकि ज़्यादातर जिस तरीके के animals हैं वो जब dawn होता है या dusk होता है तभी निकलते हैं. So let's see अब ये कहाँ जाती है. Must be going to some water body. आप उस सेल्फी लेने देना. फोटो ले जाएगा सर. इस लाइन गाड़ी से जाएगा सर फोटो. I think she is going to the waterfall, so we'll follow her. Water. Yeah, Viraj is very excited. और हमारा अकेला व्हीकल है यहाँ पर तो we can observe her activities. We saw her daughter in the morning near the pond and hopefully we'll see her also near the pond and let's see what her activities will be. बहुत बढ़िया सर. टाइगर सर ये हेड ऑन टाइगर. एक सेकंड भाई.
सवाल दबा लो बैटरी Oh my god, there's another surprise here. There's one bear right here. Now excitement is building up, so there's tiger and bear together. So for the first time we are seeing in one frame tigress and a bear, and that too near a water body. So both have ignored each other. ऐसा लगता ही नहीं कि उन्होंने एक दूसरे को देखा है. Tigress is right here and bear is right there. Drinking its water, tigress relaxing here. So you can see both of them in one frame. So this is really a very memorable moment for us, seeing both the animals in one frame. We have never imagined that we can see this also here. So yes, jungle is very unpredictable. You can see anything here. तुम ले सकते हो मिलो पाइप मुड़ गया छोटा एक बालू के सामने वाले दिस वॉज ब्यूटिफुल लव्ड इट तुम्हारा लास्ट लेग है, लास्ट डे है, लास्ट मोमेंट है सफारी के, जो कि बहुत ही ज्यादा मेमोरेबल रहे हमारे लिए. इट्स वन ऑफ द बेस्ट सफारीज ऑफ आवर लाइफ.
टाइगर तो समझ में जिस चीज के लिए आए थे, वी हैव कम टू सी टाइगर इन द वॉटर। तो वो हमने बिल्कुल लास्ट मोमेंट में जाकर देखा है टाइगर को वॉटर के अंदर, हैविंग वॉटर, रिलैक्सिंग। तो आपको कुछ अच्छी चीज देखनी होती है, टू रियली वेट एंड यू हैव टू रियली पेशेंट फॉर दैट एंड यू विल डेफिनेटली गेट दैट थिंग। आने वाला है बड़े वाले से बड़े बहुत ही मजा आ गया। आपके एंगल ज्यादा अच्छा है, बेटर है। सो द संतमबोट पार्क हैज नेवर डिसअपॉइंटेड अस। लाइट करके पूरा पानी जो था यार क्या शॉट आया था तुम भाई ऐसे क्या बात की नहीं अच्छी चलेगी वापस जाएगी तो ओ से भी ना बोल दिया ना नाइस वेरी नाइस राज। हमारे जितनी भी सफारीज रही हैं, वी रियली हैड वेरी गुड साइटिंग्स। और जो हमारे लास्ट टाइम में हम लोग जब आए थे, दैट टाइम आल्सो वी हैड रियली गुड साइटिंग्स। सो इट्स वन ऑफ आवर फेवरेट नेशनल पार्क इन इंडिया एंड वी विल डेफिनेटली कम बैक अगेन। तो टाइगर्स लाडली को ही छोड़कर आ गए बिकॉज वी कांट स्टे विद हर एंड इट्स गेटिंग सनसेट। तो हमने सनराइज देखा था, इतना खूबसूरत सनराइज देखा था and now again we are seeing sunset and that's also really beautiful. So this is one of the best sunsets we have seen and that too in jungle. और जंगल के सनसेट की बात ही कुछ और होती है, क्योंकि अभी वेदर बिल्कुल डिफरेंट है और ये जो अरावली की जो पहाड़ियां आपको दिख रही हैं उसके बीच में ये सनसेट हो रहा है। सो इट्स रियली नाइस, ट्रीज बिल्कुल ड्राई हैं, सो बिल्कुल अलग ही यहाँ का माहौल बना पड़ा हुआ है। सो नाउ वी आर गोइंग बैक टू आवर रिजॉर्ट। सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस रणथंबोर ट्रिप और सफारीज यू कैन आस्क अस, वी विल बी हैप्पी टू आंसर ऑल योर क्वेश्चंस। Thank you.